वही आंगन, वही खिड़की, वही दर याद आता है। अकेला जब भी होता हूँ, मुझे घर याद आता है। मेरी लगातार हिचकी मुझे खुलकर बताती है, तेरे अपनों को गांव में तो अक्सर याद आता है। जो अपने पास हों, उनकी कोई कीमत नहीं होती। हमारे भाई को ही लो, बिछड़ कर याद आता है। सफलता के सफर में तो कहाँ फुर्सत कि कुछ सोचें, मगर जब चोट लगती है, मुकद्दर याद आता है। मई और जून की गर्मी बदन से जब टपकती है, नवंबर याद आता है, दिसंबर याद आता है। अगर आपको पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब करके जाए। इसमें आपका तो कुछ नहीं जाएगा, पर हमें मोटिवेशन मिलेगा। धन्यवाद।